Assalamu alaikum, dear students. This is Mam Shivi Tantre. Welcome to all of you with a new lesson. Today we will talk about, we will learn about poem that is Prayer for Strength, written by one of the eminent poet Rabindranath Tagore. Dear students, the poet talks about spiritual strength and richness. He prays to God to drive away all weakness from his heart and soul. He wants such spiritual strength that will enable him to bear his joy and sorrow without any sort of complaining. He wants to serve the poor and never disown them. He wants to surrender himself completely before the will of God. Dear students, the prayer and strength is a very beautiful poem from the pen of Rabindranath Tagore. Let's look first, what is the prayer? What is the prayer? When we talk about the prayer, prayer is wish, prayer is desire, prayer is repentance of sin. Let me read aloud this. This is my prayer to thee, this is my prayer to thee, my Lord, my Lord. Strike at the roots of penury in my heart. Give me that strength lightly to bear my joys and sorrows. Give me the strength to make life fruitful in service. Give me the strength never to disown, never to disown the poor or bend my knees before insolent might. Give me the strength to raise my mind, give me the strength to raise my mind above daily troubles, and give me the strength to surrender my strength to thee with love, and give me the strength to surrender my strength to thee with love. The whole poem that is Prayer for Strength. This is my prayer to thee, my Lord. Strike at the root of penury in my heart. शायर कहता है, ऐ मेरे अल्लाह, ऐ मेरे भगवान, ऐ मेरे खुदा, मेरे अंदर जो lack of compassion है, ऐ मेरे अल्लाह, जो मेरा दिल hard hearted बन गया है. He wanted to remove all this hard-heartedness.
he wanted to remove this lacking of compassion from his heart. ये अपने रब से फरियाद करता है, रिक्वेस्ट करता है कि मेरा जो ये दिल है ये आबाद रखिया, इसके अंदर एक दर्द सा पैदा कर दे, इसके अंदर दर्द जगा दे, जो ये दिल हार्ड हार्टेड बन गया है वो चाहता है कि वो हमेशा दूसरों की खिदमत करे, दूसरों के काम आए, दूसरों को मोहब्बत से पेश आए. ओके, आर यू गेटिंग मी डियर स्टूडेंट्स? इन द बिगनिंग ऑफ द पोइम द पोइट वांटेड टू से एंड रिक्वेस्ट हिज गॉड दैट ही शुड बी एनफ पैशनेट, ही शुड बी एनफ ready to help the needy, to help the poor, to help who are in want. Okay, give me the strength to lightly to bear my joys and sorrows. Give me the strength to make my love fruitful in service. Give me the strength to lightly to bear my joys and sorrows. अब means कि यहाँ पे हमने बर्दाश्त करना है. अब किस चीज को, यहाँ पे दो चीजों का जिक्र हो रहा है. Give me the strength to lightly to bear my joys and sorrows. अब joys और sorrows. Sorrows की बात हो रही है क्योंकि दोनों चीजें जब ज्यादा हो, दोनों चीजों का जहां पे मैं यहाँ पे जिक्र करूंगा प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला से हमें फरियाद करना चाहिए, अल्लाह ताला से हमें ये मांगना है कि ऐ अल्लाह हमें ज्यादा भी मत दे, ज्यादा खुशी भी ना अता करें और ज्यादा गरीबी ना दे. दोनों ही चीजें एक इंसान को तकलीफ पहुंचाती है. अगर एक इंसान इसको ज्यादा जिंदगी में ज्यादा से ज्यादा खुशियां मिल जाए तो वो ये गुमराह बन जाता है, ये लोगों के काम नहीं आ सकता है, ये गुमराही में सब कुछ भूल जाता है. यही तो मैसेज है, यही तो रविन्द्रनाथ टैगोर इस पोयम में अपने रब से फरियाद करता है, मानता है, प्रे करता है कि मेरे अंदर वो ताकत दे कि मैं हर एक चीज, चाहे वो खुशी हो चाहे वो गम हो, उसको सह सकूं, इसको बर्दाश्त कर सकूं. आई शुड नॉट क्रॉस द लिमिट्स. गिव मी द स्ट्रेंथ नेवर टू डिसओन द पुअर और बेंड माय नीज बिफोर इंसुलेंट माइट. मैं गुस्ताख न बनूं, मैं बेअदब न बनूं. शायर कहता है कि मैं गुस्ताख न बनूं ताकि मैं गरीबों को हकीर समझूं. ये मेरे अंदर स्ट्रेंथ दे ताकि मैं इन पुअर, जो पुअर्स होते हैं, दोज पीपल हु आर लिविंग below the poverty line or who are very poor, I should own them because they are also the people of God. They are my fellow beings. I should treat them with love. I should treat them with sincerity, with care, with lot of care. I should respect them. This is not, dear students, ये हमारे लिए भी एक सबक आमोज चीज है कि हमें हर हाल में गरीबों के साथ अच्छा सलूक करना चाहिए, इनको हकीर नहीं समझना चाहिए, इनके साथ अच्छा सलूक बरतना चाहिए, इनके साथ प्यार से, मोहब्बत से, शक्कत के साथ पेश आना चाहिए.
Give me the strength to raise my mind high above daily troubles. And give me the strength to surrender my strength to thee with love. शायर आगे फरमाता है, वो दुआ करता है कि उसके दिमाग में जो ये दुनियाई परेशानियां हैं इनसे वो आजाद रहें, इनसे ये आजाद रहें, ताकि जो ये छोटी छोटी बातें हैं ये अपने माइंड में नहीं रखेगा, बल्कि इसकी जो हॉरिजन्स हैं, सोचने की जो हॉरिजन्स हैं, शुड हैड गॉट एंड मैच्योरिटी शुड हैव गॉट द ब्रॉड विजन. He think broadly. ये दूर अंदेश बनना चाहिए उसकी. वो चाहता है कि उसका माइंड जो है उसमें वो मैच्योरिटी आ जाए, वो छोटी छोटी बातों को अपने माइंड में जगह ना दे, बल्कि आगे अपने माइंड को यूटिलाइज करे, उसके अंदर नई चीज, नया बल वाला, नया जोश पैदा हो, ताकि वो गरीबों के काम आए. एंड गिव मी द स्ट्रेंथ टू सरेंडर माई स्ट्रेंथ टू दी विद लव. आखिर पर वो अपने रब से फरियाद करता है, इल्तिजा करता है, क्या गिव मी द स्ट्रेंथ टू सरेंडर, मेरे अंदर वो कुव्वत दे, मतलब ये अपने आप को सरेंडर करवाना चाहता है, हर एक चीज छोड़ जाता है अल्लाह के दरबार के सामने, हुजूर के सामने ये सरेंडर करना चाहता है, खुदा से दुआ करना चाहता है, खुदा से दुआ करता है कि उससे वो ताकत दे कि वो अपने मुकम्मल वजूद को उसकी मर्जी की नजर करे. इसका मतलब ये है कि उसकी सारी जो जिंदगी है वो दूसरों के काम आए. उसका मतलब ये हुआ यहां पे मेरे प्यारे बच्चों कि वो अपनी जिंदगी को अल्लाह के ताबे बनाना चाहता है. अल्लाह के ताबे होने का मतलब ये है कि उसके अंदर ईगो ना हो, उसके अंदर जो आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दिस इंसोलेंट माइट, वो बेअदबी का जो एक माइट ताकत है, इसके अंदर जो गुरूर है वो खत्म हो, वो सिर्फ और सिर्फ दूसरों के काम अच्छी तरह से आए. सो डियर स्टूडेंट्स, दिस इज ऑल अबाउट द एक्सप्लेनेशन दैट आई गेव यू हियर अबाउट दिस. दिस द ऑल क्रक्स ऑफ दिस पोइम दैट द रवीन्द्रनाथ टैगोर वांट्स टू give us and praise to his Lord. The poet wants to embowl his soul with love, compassion, patience and obedience. For this he needs to strengthen his heart. And by means of this poem, the poet advises all of you people that we should never look down. We should never look down on the poor. They are our own fellow beings. Okay? Like us, they too are the children of God. So, we should own them and be kind always to them. Then and then, we are humans. Thank you very much.